औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लखां ते करोड़ां दरूद हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तो ननी आल पर मौजूद अजीज़ों तकने पर अपना यूट्यूब चैनल गानी भाई व्लॉग ते मैं दनियाल हालत उम्मीद करना कि सारे भैन भरा ठीक हो सो, खुश हो सो, नाल वल हो सो ते जड़ी अपनी ज़िंदगी है बड़ी ऐसा जे अंदाज गुजारने हो सो। सब तो पहले सो सारे भैन भरा बेहद शुक्रिया जड़ा कीमती टाइम करने हो, तुम्हारी वीडियो तकने हो। अल्लाह पाक सो सारे की खुश रखन, आबाद रखन ते अपने अफजो ईमान च रखन। तो जितने भैन भरा चैनल पर नए हो चैनल की लाइक करो, सब्सक्राइब करो, नाल शेयर भी करो। भैनों भरा आज ने मौसम ने लिहाज पर बांध बहुत ही शदीद किस्म की बदल शदल गजी रहे। इसलिए पता ही लगना पे भैन भरा अगले 10-15 मिनटा में नहीं बहुत शदीद किस्म का नास नास और नास बस नास ही लेसी है। बस दवाई कर सकने कि अल्लाह ताला ने ज़ात रहम करे सारे भैन भरा की हमारी तरफ रमज़ान ना जो आखिरी जुम्मा बहुत बहुत मुबारक भैन भरा। कल क्योंकि साड़ी ईद ही तो जड़े परदेसी साढ़े भैन भरा बैठे हुए उन्होंने सारे की हमारी तरफ बहुत बहुत ईद मुबारक। अल्लाह ताला सो सारे की खुश रखन, आबाद रखन ते हज़ारों खुशियाँ देन। तो कुछ साड़ी जी पाकिस्तान वाले उन्हें निकाली ईद इंशाअल्लाह ईद ना बुला के सी सो सारे भैन भरा शेयर करता हूँ। इसलिए गड्डी तक सकने हो कड्डी किंदी है चाची कड्डी है प्यारी में ठीक हो सही ठीक है। ये बहुत बजी गई टट्ठा तो सारे लोग पूछ रहे क्या होया बस ये बने कि एक्सीडेंट हो गया। थोड़ा सारा सफ़र जो है वो जमान चौके से स्टार्ट हो गया सा गल करी कि अज रमजान आखिरी जुम्मा तो कल ईद भैन भरा सारे भैन भरा की हमारी तरफ एडवांस ईद मुबारक। इधर चाचा भी आई गए स्पेशली क्योंकि आज ये खिदमत सारा अंजाम देता उनका अपने चाचे रो मुंह भी दिसना या नहीं दिसना। चाचा ठीक हो ना दिशा का मेरा मसला नहीं है, मुझे पता नाल ही है। हां नाल मैं तो बिल्कुल ठीक हूं। मौसम जो है ना वो बहुत ठंडा फटरा हूं थोड़ी देर पहले गजना सा पता नास पर सी सारा कुछ होसी है बस सारे मामला। तो शॉपिंग ने क्या हाल जाने पे शॉपिंग सच्ची पूछे ना आपने मौसम की सुना दिया शॉपिंग ना दिल भी कोनी सी सच्ची पूछे अच्छा तो कोई ना कुछ सूट दरिया भी प्यार सीटा वा चपला मैं कोनी की दिया नहीं सच्ची सुकून कोनी ना ऐ तो कोई मुल्क ने हालात कैसे सुकून तो कोई ईरान के हालात होने पे इधर तक को पाकिस्तान जो अफगानिस्तान ना जंग लगी हुई और सुकून है चलो बता यार पर सुकून मोहब्बत जो नाम ना पता ही नहीं चलो आई दाई के पूरा आया सारा यकीन करो अल्लाह उसकी सलामत रखा है। चाहे टिकटॉक भी चाहे यूट्यूब उस भरी हुई है खाली कई गल पूछना इंग्लैंड तो तू जासो मरसो वो मैं दो बात बनाई रहा हूं क्या कहना ये जगह घुमाने जगह उसकी मर्जी थी रात्रि नाल को खड़का है सर को पता नहीं वापस सोच जासे ना। हां दो बात दोस्ता बची गई हूं जे इरादा भी बनाया सा तो वो 6 मिनट जाने ने काबिल ना रहा कैंसिल किया इंग्लैंड जासा इंग्लैंड इंशाल्लाह एक बार इंग्लैंड लागू करना है थोड़ा सा टेंशन नहीं तो क्यों नहीं है हमेशा का होना भी बड़ा भरा इंग्लैंड ही या तो पाकिस्तान होना कदा रोटी पर भी नहीं बुलाया कदा कोई दावत पर भी नहीं बुलाया लेकिन तपाना बुआ कि कदू जासे मरसे मैं मारने की बात बनाई रहे हूं जे जरा फर्क है ऊपर से चलो अल्लाह ताला है जी सारे के अल्लाह ताला खुश रखे आसा में निकने हैं हम ले सकते भैनों भरो इसलिए चाहिए कचहरी तो ज्यादा जेह्ड़ियां दुकानां तकियां ना सारे जेह्ड़े परदेसी लोग से वो साढ़े भरा जेह्ड़े ना बंद करिए दुकानां ज्यादातर बाजार अज वैसे भी जुम्मा आ लेकिन अमूमन जेह्ड़ा हूँ क्योंकि ईद दी कल वैसे नदियां नहीं वै तो फिर वाम सोचनी है कि सी या ना हो सी लेकिन त्रियां ईद जी होनी है ना भैन भरो उसने ये कन्फर्म होना ना कि इस वेला ईद की हर हालत च ईद इस वजह सारे टाइम वक्तों नाल घर सारे टाइम घर पहुंच गए इसलिए कोई शॉपिंग माल ही खुले हुए तो बकाया सारा किच जड़ा ना नॉर्मल दुकानों में बंद है ना हां ये जे बुटीक खुला हुआ सोने ड्रेसिंग में था किसी बड़ी सोनी था को ड्रेसिंग आई है तो चेक कर सकते हां हम उन्हें चक्कर किन्ने जुड़ने आ नाल नाल तो दसने आ स्टोरी बाजार सारा अमूमन बंद ही है तो बहुत सोने जड़ा ने इसलिए मैं कर सकी दसाना तो चार शर्ट पे खूबसूरती जड़ी वाह भाई आज तक वैसे आने ईदा ते शबराता आईयां ओ नहीं आए मोहम्मद बख्शा जड़े हथों दफनाए हर बंदा दुनिया पर बुरी सुनाया सारा कुछ हो जाना है भैन भरो लेकिन वो बंदे कदा नहीं वापस आने जेड़े बंदे अस अपने हथों दफनाने हैं सारा कि हुण साडा मसेर अल्लाह ताला साढ़े मसेरा मगफरत कर अल्लाह ताला कबरियां मंजिलां आसान कर जितनी भी साड़ी फैमिली ने लोग इस दुनिया को रुखसत होगी अल्लाह ताला उन्होंने मगफरत कर कुल जान ही जुड़ते हैं लोग बहुत होगी अल्लाह ताला उन्होंने मगफरत कर चक्कर होना तेरा ना फोटो बस
क्या पता सा अगली ईद पर मसेरा इतना नहीं होना पर अल्लाह ताला साढ़े मसेरा कर रौनक जड़ियां वो भैन भ्रा खत्म हो गई जुड़े रश पर जाओ तो भैन भ्रा इसलिए रश है तुसा सारे भैन भ्रा नजर आने सामने आए तो क्या ने इसकी आने यो डे डडियाल इस टाइम में इस टाइम में हालात बहुत ज्यादा और बहुत ज्यादा रश है चाचा रशा नहीं है पोजीशन ही भैन भ्रा हर मारने ने बड़ा गुस्सा चलना ये अल्लाह इन्हें की सलामत रखे साढ़े फैन फॉलोवर है क्या ने जे हालात में दसाना तो साढ़े क्या फैन फॉलोवर आए हुए ना ये कोना ओए पता लगना ये यूरोप ने शहर आए हैं इतनी वहां लोगों की पता भी था कि कल लोगों के ज्यादा शॉपिंग करी की है सारा लेकिन इसके बावजूद भी साढ़े यार पहले इसमें लाए बहुत बची गए होता है यार कि मैं सीधा बाहर लेकिन सारे तक 10 लाख रखा काफी तकलीफ रिक्शा ले वही के सारे फिर बस इस वजह वीडियो आले मार ले पड़े कुछ नहीं पड़े बेचारे 10 लाख रखा है इसने कुछ ना पूछा है बंदा क्योंकि रोला है कि ट्रैफिक कितनी ज्यादा हुई है ये भाई उधर को थल्ला जाने पे उधर थल्ले लिया ऊपर मुड़ी छनियां पियां निजाम जड़ा है ना वो इसला फुल पे या अल्लाह अच्छा किधर ए कानून है पाकिस्तान है अंदर कोई इशारा नहीं कोई कुछ नहीं जिधर दिल होना उधर पड़ जाओ ए जाना निजाम है नहीं और हिसाब ना है चाचा सही बिल्कुल अब भैणा भरा भी तकी कहंदा लाइव कैमरा आन सा है जी भाई और किस तरह जंप मारिया भी है जी जब माने ट्रैफिक वाले अपनी ड्यूटी करी रहे उनका साड़ी ये बिगड़ी भी कौम नहीं सीखी ये बहुत ही होनी है पीछे को हम बजट पे चलो भैन भरा जुड़ने आ तो मजीद सोई दसने भैनों तो आई किसी भला जे मान असें लभी सी तो मैं चलो कपड़े चाहिए ना मानते इधर साढ़े पापे आए मारे यार काला जोड़ा ले हमने छंडने पे कि बाहर जो है ना बहुत तूड़ पे है और सारे ठीक हो पापे ए वैरायटी है ना दुकाना माशाल्लाह सोनी सोनी गल बात बाद ये करसा ठीक हो ना और सुनाओ अल्हम्दुलिल्लाह कैसी है बाहर बारिश कैसी हुई है ठंडी बारिश है वैसे जिन्हें काट में जोड़े सवाए और सारे ठीक हो जाते चलो और सेट हो जाए बाहर है यकीन करो भैनों भरा बाहर धुप भी जड़ी भी तो नहीं आनी बारिश जड़ी है जिंदगी पहली बारिश ही जी इधर साइड धुप जड़ी तो दूसरी साइड बारिश होती है ये नाल ओले फ्री पीने पे ये चक्कर भाई लेने दी सोना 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 लेकिन यही गल मैं तकी है एक साइड पर धुप चढ़ी भी तो दूसरी साइड ओले जिना जिना कट ने सवाए वे ना तो नाल काटन की कोठी ना भी बदमाश करी जाओ काटन की कोठी ना भी बदमाश करो हूँ बहुत ज्यादा इंटरनेट दिया कर भाई हमें तो कौन शदीद के समान होते या अल्लाह बहुत नुकसान उसी फसलों ने दुनिया तो बुरा या अल्लाह चिड़े चिड़े आई हुई बर्फ पेगी जिंदगी पहली बार नहीं आनी है पिछले रोज़ों की पेशी नहीं बेशुमार ना लोगों वास्ते जिन्हें काटन ने जोड़े सवाए से भैन भरा उन्होंने वास्ते अल्लाह और बारिश लाई है नाल बार बारी भी होनी चाहिए कि उन्हें गर्मी लगी थी मौसम में देखो भैनों तो भराओ 2 मिनट पहले जो है ना शदीद किस्म ने बर्फ बारी उसने तो बाद शदीद बारिश हूँ इसलिए सूरज मावा जरा रामत करी है ये क्या चचा बनता यार असा ना था बाजार इतना महंगा पे गया था नहीं थोड़ी जगह कट्टी तो मुड़ी करी लो कट्टी की जोर लगाओ आसान तो बाजार आए हैं जरा भैन भ्रो आसान है जरा जुलों तक की सुनी चले लेकिन इस टाइम असल में दसाना बारिशा तो बाद मौसम माशाल्लाह बहुत जबरदस्त हो गया है तो क्या है कितना खूबसूरत हो गया है वाह वाह पर नाले सी वजह शदीद किस्म की बर्फबारी जिसकी हमें को हो गया मैंने कि पानी पानी की जरूरत टोटली 5 से 10 मिनट हो गई उसकी ज़्यादा ज़्यादा ये तो कहने पर नाले जिन्ना जिन्ना लाके प्यार ना मिगी मेरी कि ना जरा पी गया ना उस सीधे सीधे झंडी हो रही है वो पंजाब ने लागे बहुत पैना पैसा साढ़े इलाके भी अज बहुत पिया भैन भ्रा बस अल्लाह ताला ने ज़ात ही रहम करे इसको पर इसको हमने हालात पर
और पसा चिकड़ तक गारा तक गंद ये तो क्या सलाह बड़ी है पानी में सलाह 2 मिनट नहीं बादशाह सलाह मंजर पेश कर रहे थे को 2 मिनट की इतनी शदीद बारिश हुई तक नहीं है इसका यकीन नहीं चल था आसान तक गया कपड़े की जरूरत है तो बाहर आए हैं तो बातें कम होना कि बारिश ही बारिश हुई थी ना सी ना लो लोग दिखी अपनी फीलिंग ये है तो हर बंदा लगा हुआ पहला बेहतर आप चलो असल में टैक्सी जो है रक्शे लेंगे भैन भ्रो मैं ये गल पासा जेडे रक्शे लेना है इन्हें को अल्लाह ही बचा ये भाई और कड़ी कड़ी क्या करने कड़ी कड़ी क्या करने क्या रश पे आवा और तो ऐसे करना ये सख्ती की मासी आने फिर लगी जैसी ना रक्षा फिर रोन ले पे सा गरीब यहाँ गल ओवरटेकियां करने को पे साडू सजी साडू ओवरटेक करो जो सोनी बननी है जड़े आले लाते तो कोनी इसलिए फिर ब्रो धूप चढ़ी है यार धूप शदीद किस्म की धूप चढ़ी है हुन ये जी फीलिंग देनी भी है कि बारिश कदा हुई नहीं जिन्हें जिन्हें पर कणियां पियां माने पर पियां भी सही ठंडियां कणियां सही शदीद किस्म की ठंडक थी क्या करा चलो हम चलने हैं सब जी से दसने भैनो ब्रो इस टाइम फिरी दूरी का जबान चौक आई गए हैं चाचा गेली से लिया को बाल शाली ने कटाए कल शल लवाई चिट्टे काले हुए मैं तो कोई कटाए बाल भी तो खत भी कोई कराया दिल नहीं करना पे बस ये क्या उधर मंगने ले लड़ाई हुई है ये मैं ना गमदान दी पे भी पे हम जाई रहे हैं क्योंकि नाशस पे गया सारा कुछ हो गया है मौसम ठंडा हो गया ऐसे करूँ गड्डी धोने वास्ते बाद ही नाशस पे गड्डी भी धोई कोनी सारा कुछ हम क्योंकि अफ्तारी का टाइम नेड़ा लगा 5:30 हो गए वाम साड़ी नहीं गई कोशिश की कि घर इधर नसिया जा असा भी जुले घर इधर ही हूँ नसने क्योंकि घर बरो इतना मकसद को नहीं हम खले ना बाल चल कटाने नहीं तो हथ कराना नहीं फिर मकसद को नहीं ये गली चाचा उसमें सही बना सो ना याद है देखो मैं तो ईद पढ़ी ना सकना आप कर तो वजू नहीं होना हमारे बाएं परस्तर लगे ये गली इतनी बात सही पे ये करो कि बंदा रोजे रखना सारा कि मोदी का एंड प्रे होना है कि बंदा करो ये हादसा का शिकार हो गया और ईद भी ना पढ़ सकना सारा बस अल्लाह ताला ने दाद ना इसने शुक्र कि चलो अल्लाह ताला ने दाद देने की माफ़ी दी है इंशाल्लाह अगली ईद ऐसी है बड़ी वो पड़ेगी इंशाल्लाह जे मौसम ने लिहाज पर आहो तो मौसम बड़ा सोहना और साफ सुथरा हो गया नाल एक भी हो गया कम गड्डी का तेल चेंज करना सब चेंज हो गया गड्डी उठनी है होने का जाना गड्डी भरनी जानी है ज्यादा ना मारे आगू पापा सारा लगा जाना एक दूर गेट से ये भी जाना पे आया ऐसा भी चलो उधर अजीजों की दसने ये तो गुना पिछला दूनी ने नजारे याद आ गए थे कितना सोना जरा ना चक्कर सारा माहौल बनता हुआ पिछला जी आखिरी उन्होंने हाय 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 सोना सोना नज़ारा सोना चेक करो बारिशा तो बाद कि जरा व्यू हो जाना वो माशाअल्लाह खूबसूरत और प्यारा हो जाना है सोना ये तो बना हर तरफ कणकां जड़ियां मी लगना है कि साड़ियां कितना ज़्यादा नीचे होया होंदा है ना जरा पिया उसका नुकसान घट होती है दूजा कणकां ही जरा ना होया उसने दूजा लग्या जरा कणकां कच्चियां ही आदा उन्होंने छिक्के जड़े ना चमन जाने ज़्यादा नुकसान होता है लोगों को बस अल्लाह ताला ने ज़ात दिया नुकसान भी पूरे करनी है अल्लाह ताला ने नुकसान भी देनी है पूरे भी अल्लाह ताला ने ज़ात ही करनी है सारा भी चाचा भी सारे सोच जो छिकी जुड़ा गड्डी सर्दी बर्फ पे गई है हम थोड़ी देर पहले पे ना बर्फ उसकी वजह चाचा जो है ना उन्हें घर तक पहुँचा जल्दी जल्दी नसा क्योंकि पहले जैसा हमारे घर गड्डी क्लास पास जो है ना चाचा जैसा सर्दी पे ऐसी है ठीक सारा बाजार नहीं है सारा माशाल्लाह आज जड़ी कल रही माशाल्लाह जबरदस्त जरिया फीलिंग